अरे पुलिस अंकल, क्या हो गया? मेरा रास्ता रोक के बैठे हो। अरे तुम कहाँ जा रहे हो और कहाँ पे काम करना है तुमको? ये सब इलीगल है। अरे पुलिस अंकल, मैं जेसीबी लेके जा रहा हूँ। अरे एक डंपर ट्रक पलट गया है, उसको सीधा करना है। नहीं नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो। तुम जा रहे हो जेसीबी से मिट्टी खोदने, हमको समझ में आ रहा है। अरे नहीं नहीं पुलिस अंकल, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं सही बोल रहा हूँ। हमको ट्रक सीधा करने जाना है, जाने दीजिए। ओके ओके ठीक है, जाओ। और हम देखेंगे, अगर तुम झूठ बोल रहे हो तो हम तुम पर फाइन मार देंगे। ओके ओके पुलिस अंकल, थैंक यू पुलिस अंकल। ओह नो, ये तो बहुत ज़्यादा गंदा पलटा है बच्चों। अरे इसका आगे का तो मुंह ही गायब है। चलो चलो जेसीबी, जल्दी जल्दी सीधा कर दो। चलो बच्चों, अब जेसीबी को उतारते हैं। हाँ ओके ओके चलो। ये देखो बच्चों, जेसीबी नीचे आ गया। हाँ चलो चलो ट्रक आगे तुम चाहो, चलो फटाफट निकल जाओ। अब जेसीबी सीधा सीधा काम करेगा फटाफट। ये देखो बच्चों, ट्रक के पास आ गया है। चलो चलो ट्रक को सीधा कर दो जेसीबी। ओह नो, ये तो जेसीबी ही पलट गया बच्चों। लेकिन जेसीबी सीधा हो सकता है, हाँ खुद से। ये देखो सीधा होने वाला है। ये देखो बच्चों, जेसीबी खुद से सीधा हो गया। हाँ चलो चलो जेसीबी जाने का। ये देखो जेसीबी भाग गया। टाटा बाय बाय जेसीबी। देखो बच्चों, ये तो फिर से ट्रक के ऊपर लोड हो गया। अब ये जाने वाला है। अरे हेल्प हेल्प हेल्प, मेरी कोई मदद करो, मुझे जंगल के जानवरों ने घेर लिया है। ओ नो। पो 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 पो। अरे ये क्या? ओ ये क्या बच्चों, ये देखो। अरे क्या हुआ? ये तो जंगल वाले ने घेर लिया है। चलो चलो जेसीबी को बुलाते फटाफट बच्चों। अरे जेसीबी वाले भाई, बचा लो ऑरेंज कार वाले को। अरे उसको तो जंगल के जानवरों ने घेर के रखा है, फटाफट चलो। ओके ट्रक वाले भाई, हम चलते हैं मदद करने के लिए, जल्दी जल्दी चल रहे हैं। ओके ओके। ये देखो बच्चों, ये देखो बच्चों, ये तो जेसीबी जा रही है मदद करने के लिए। चलो चलो जेसीबी। ओ नो, ये क्या? ये तो जंगल का राजा शेर है बच्चों। हाँ चलो चलो मारते हैं इसको पहले। धुचक्या। ये देखो बच्चों, जेसीबी ने मार दिया। हा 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 हा। अब चलो चलो, अब गैया को मार के भगा दो, बच्चों को दिखा दो जल्दी जल्दी जेसीबी मार के। चलो या हुईया। ये देखो बच्चों, गैया को भी मार दिया। अरे ये तो हिरन है, इसको भी मार के भगाओ। ये हुईया। अरे ये देखो जेसीबी ने गाड़ी को ही पलटे कर दिया बच्चों। ये देखो बच्चों, ये क्या कर रहा? अरे जेसीबी पलट गया बच्चों। ये देखो जंगल का राजा शेर मार खा रहा है। ये देखो। चलो चलो, ये देखो बच्चों, गाड़ी सीधा कर दिया जेसीबी ने। अरे ये देखो, जंगल को शेर को कहाँ घसीट के लेके जा रहा है। अरे बाबा रे बाबा, ये तो अपने अड्डे पे लेके चले आया है जेसीबी। चलो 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 चलो। अरे इसको तो बहुत ही मार रहा है भाई। ये देखो बच्चों। अरे बाबा रे बाबा, अरे हम नहीं अब मारेंगे, जल्दी जल्दी छोड़ दो हमको जेसीबी। नहीं तो छोड़ेंगे नहीं, तुमको मारेंगे। ये देखो बच्चों। ओ नो, जंगल का शेर मार गया। ये बाबा, ये देखो बच्चों। अरे कहाँ तक लेके जाएगा? अरे ये बाबा, ये देखो। धुलूम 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 धुलूम। चलो बच्चों, अब इसको छोड़ देते हैं। हाँ चलो चलो, जल्दी जल्दी भाग जाओ मारुति। ये देखो बच्चों, मारुति अपने घर पे चल गया, लेकिन लॉयन अभी तक छूट नहीं पाया है। हाँ चलो चलो, इसको छुड़ाते हैं एक बार। अरे जेसीबी छोड़ दो भाई, छोड़ दो। नहीं, इसको बहुत मारेंगे ये बहुत। अरे ये देखो बच्चों, जेसीबी छोड़ दिया और जेसीबी पलटी खा गया। चलो चलो, जेसीबी को खुद से हुनर है, खुद से सीधा हो जाता है। हाँ ये देखो बच्चों, जेसीबी सीधा होने वाला है। अरे वाह, ये देखो बच्चों, खुद से सीधा भी हो गया। चलो टाटा बाय बाय बच्चों।
देखो बच्चों जेसीबी कैसी जा रही है, ये यूं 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 यूं